शौमिता दास, मैं बैरकपुर की रहने वाली हूँ। पोस्ट तालपुकुर, पुलिस स्टेशन टीटागढ़। मैं आज सुबह 7/3/2025 बैरकपुर से कल्याणी में उठी थी बैग लेके, और बैग ट्रेन में रख के ही उतर गई थी कल्याणी में। जब मुझे याद आया मेरे बैग के बारे में, मैं कल्याणी आरपीएफ से कांटेक्ट किया। उन्होंने तुरंत नोयाटी आरपीएफ से कांटेक्ट किया और नोयाटी आरपीएफ ने मेरा बैग सही सलामत ट्रेन से ले लिया है और मुझे हैंड ओवर कर दिया गया है। इसके लिए मैं नोयाटी आरपीएफ के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अदा करती हूँ।